कुक विद फन में आप सबका स्वागत है। मेरे सभी दर्शकों को नए साल की ढेर सारी शुभकामनाएं। तो चलिए इस नए साल में हम एक बहुत ही बढ़िया और स्पेशल डिश बनाते हैं, बटर चिकन। आमतौर पर ये बनाने की विधि बहुत ही लेंदी होती है, लेकिन हम आज कुछ छोटी छोटी टिप्स के साथ इसे बहुत ही आसान तरीके से बनाएंगे। तो चलिए बनाते हैं बटर चिकन। ये हमने आधा किलो बोनलेस चिकन लिया है। इसे इस तरह से एकदम पतले पतले साइज़ में काट के लिया है। ये सभी टुकड़े इस तरह से हमने काटे हैं। अभी सबसे पहले हमें इसको मैरिनेट करना होता है। के लिए मैंने ये लिया है दही, ये अदरक लहसुन की पेस्ट है, ये 1 चम्मच डाल रही हूँ। ये गरम मसाला, ये हरी मिर्च, ये पुदीना पत्ते, ये नमक स्वादानुसार और ये थोड़ा सा हरा धनिया। और अभी मैं बाकी के मसाले ऐड कर रही हूँ। 1 चम्मच हल्दी, 1 चम्मच धनिया पाउडर और ये कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर 1 चम्मच और 1 चम्मच। इसमें थोड़ा सा तेल डाल रही हूँ, थोड़ा सा ही तेल डालना है। अभी इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से हमें मैरिनेट करना है। ये अभी मिक्स हो गया। अभी मैं इसको 2 घंटे के लिए मैरिनेशन के लिए छोड़ दूंगी। बटर चिकन अक्सर तंदूरी चिकन से बनाया जाता है, इसलिए इसमें स्मोकी फ्लेवर होना बहुत ज़रूरी है। तो हम इसे घर में स्मोकी फ्लेवर किस तरह से लाया जाता है ये मैं आपको बता रही हूँ। तो ये मैरिनेटेड चिकन है, तो इसमें मैं ये कटोरी रख रही हूँ और पहले से मैंने ये चारकोल, ये लाइव चारकोल है, इसको इस तरह से कटोरी में रख के ऊपर से मैं इस पर घी डाल रही हूँ और इसे अच्छे से ढक देना है, ताकि इसका जो धुआं है वो अंदर ही रहे, बाहर ना आने पाए। हमारा चिकन जब तक मैरिनेट हो रहा है तब तक हम अपनी मखनी सॉस की प्रिपरेशन करते हैं। तो ये मैंने सबसे पहले 1 चम्मच बटर लिया है, इसके साथ थोड़ा सा ऑयल लिया है। बटर अच्छे से मेल्ट होने के बाद हम इसमें बाकी की सामग्री डालेंगे। और ये 2 हरी इलायची है जो मैं इसमें डाल रही हूँ। अभी ये हमारे सारे मसाले अच्छे से भून चुके हैं। अभी मैं गैस बंद करती हूँ, क्योंकि अभी इसे हमें ठंडा होने देना है और उसके बाद हम मिक्सी में पीसेंगे। जब तक हमारा मखनी सॉस ठंडा हो रहा है तब तक हम हमारी चिकन को ग्रिल करेंगे। तो इसके लिए मैंने ये बटर डाला है। वाह, बहुत ही बढ़िया हमारा चिकन स्मोक हुआ है, काफ़ी अच्छी खुशबू आ रही है। ये निकाल रही हूँ। अभी इसी स्मोकी चिकन को हम ग्रिल करेंगे।
जब तक हमारा चिकन ग्रिल हो रहा है तब तक ये हमारा मखनी सॉस अभी ठंडा हो चुका है। अभी मैं इसे मिक्सर में ग्राइंड करती हूँ। इस तरह से मैंने ये काफ़ी स्मूथ सी पेस्ट बना कर रखी है। अभी हम लास्ट स्टेप कर रहे हैं। ये मैं अभी पूरा मक्खन इसमें डाल रही हूँ। बटर को मेल्ट होते ही थोड़ा सा मैं इसमें तेल ऐड कर रही हूँ। ये 1 टेबलस्पून तेल इसमें डाल रही हूँ। तेल और बटर को अच्छे से गर्म हो जाने के बाद मैंने ये बारीक प्याज काटा है और इसमें 4 लहसुन की कलियां भी मैंने इसमें बारीक काट के रखी है। मैं इसमें डाल रही हूँ। थोड़ा सा अदरक लहसुन की पेस्ट डाल रही हूँ और ये थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर। अभी ये मखनी सॉस जो हमने प्रिपेयर करके रखा था वो अब इसमें डाल देंगे। ये मैं इसमें पानी ऐड कर रही हूँ। इस मखनी सॉस को हमें ऐसे ही 5 से 7 मिनट पकने देना है। जब तक हमारा मखनी सॉस प्रिपेयर हो रहा है तब तक हम ये ग्रिल किए हुए चिकन को श्रेड करेंगे। वैसे तो हमने पीसेस काफ़ी छोटे ही बनाए हैं, लेकिन बटर चिकन में और इसमें श्रेडेड चिकन होता है, इसलिए हम इसके छोटे छोटे पीसेस करेंगे। सॉस तब तक प्रिपेयर हो चुका है। देखिए इसकी ऐसी ही कंसिस्टेंसी चाहिए। अगर आपको थोड़ा पतला चाहिए तो इसमें और पानी ऐड कर सकते हैं। अभी मैं इसमें ये श्रेडेड चिकन के पीसेस थे ये मैं मिला रही हूँ। वाह, ये बहुत ही बढ़िया दिख रहा है। अभी इसे और 2 मिनट थोड़ा सा मैं इसे पकने दूंगी। इसे थोड़ा सा ढक कर पकाऊंगी। वाह, हमारा बटर चिकन अभी रेडी है। मैं इसमें हरा धनिया मिला रही हूँ। अभी ये बटर चिकन हम सर्विंग बाउल में निकालेंगे। ऊपर से गार्निशिंग के लिए ये हरा धनिया और इसमें मैं अभी लास्ट में ये अमूल बटर डाल रही हूँ। तो हमारा बटर चिकन रेडी है। आने वाले साल में आप भी ये डिश जरूर ट्राई कीजिए। और अगर ये मेरी रेसिपी आपको पसंद आई तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन दबाना ना भूलिए। तो तब तक के लिए आप सबको फिर से एक बार हैप्पी न्यू ईयर।